हेलो एवरीवन, सो वेलकम टू डे 7 ऑफ माय ट्रांसफॉर्मेशन सीरीज़। तो आज मैं पूरे दिन की मील्स आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले 10 आलमंड्स, उसके बाद ब्रेकफास्ट में मैंने बनाया बेसन का एक चीला और एक कप चाय। चीला के लिए मैंने जो यूज़ किया था बेसन वो था 30 ग्राम। और ये रहा मेरा सप्लीमेंट। मैं अभी ट्राया का सप्लीमेंट्स यूज़ कर रहा हूँ फॉर माई हेयर्स। एंड लंच इज़ दाल चावल दही एंड सैलड। और शाम को मैंने आज खाया अपना फेवरेट ब्रेड जैम। सो एवरीथिंग इज़ कैलकुलेटेड अंडर द कैलोरीज, सो यू कैन ईट एवरीथिंग एंड एन्जॉय। और ये रहा मेरा डिनर। और रात को मैंने सोने से पहले एक स्कूप वे प्रोटीन लिया। सो अभी मैं नेचुरल टीन का अनफ्लेवर्ड वे प्रोटीन यूज़